बीपिंग की आवाज़ सुनिए। HP का लैपटॉप है। सिक्योरिटी सिस्टम में जाने के बाद नीचे आएंगे, बूट ऑप्शन से नीचे आएंगे। लीजेसी सपोर्ट डिसेबल है, इसको इनेबल करेंगे। इंटर प्रेस करेंगे, यस करेंगे। इसके बाद F10 प्रेस करेंगे, यस करेंगे और लैपटॉप ऑन हो जाएगा। कंटिन्यू कर रहा है, ये सी क्लिक करेंगे। इसके बाद आपका लैपटॉप इस समस्या से समाधान हो गया। वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। कीप वॉचिंग मोर नॉलेज। जाने